तो क्या आपको भी चाहिए साउंड इफेक्ट्स फॉर योर माइनक्राफ्ट वीडियोस? तो ये रहे कुछ साउंड इफेक्ट्स। तो मैं आपको दो मेथड्स बताने वाला हूँ जिससे आप साउंड इफेक्ट्स ले सकते हैं। फर्स्ट, कि आप मेरे डिस्कॉर्ड सर्वर में जाएं, वहाँ पे साउंड इफेक्ट्स वाले सेक्शन में जाकर साउंड इफेक्ट्स डाउनलोड कर लें और मेरे डिस्कॉर्ड की लिंक कमेंट सेक्शन में होगी। तो सेकंड मेथड में आपको गूगल पर जाना है, वहाँ पर सर्च करना है माई इंस्टेंस, फिर वेबसाइट पे क्लिक करके आपको बहुत सारे ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट्स फ्री में मिल जाएंगे।